हाय दोस्तों, साई इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। आज हम ये डीटीएच रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए पहले इसे सप्लाई देखकर देखते हैं क्या होता है। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे सप्लाई दे दिया है, फिर भी ये ऑन नहीं हो रहा है। तो चलिए इसे खोल कर देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने इसे खोल दिया है और आप देख सकते हैं। ये देखिए, इसका पावर सप्लाई का आईसी जो है वो पूरी तरह से जल चुका है और इसके पास जो ये पीएफ है वो भी जल चुका है। तो दोस्तों, हम इसको रिपेयर नहीं करेंगे, हम इसकी जगह ये दूसरा वाला पावर सप्लाई लगाएंगे। तो चलिए ये दूसरा वाला पावर सप्लाई हम लगा कर देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये आईसी है कि फट चुका है। आईसी का हिस्सा है ये देखिए। तो चलिए हम इसे निकालते हैं। ये देखिए, अब हम ये नया वाला पावर सप्लाई इसमें लगाएंगे। तो अब हम ये मेंस कॉर्ड को कनेक्शन देंगे। ये देखिए, मेंस कॉर्ड के कनेक्शन हो चुके हैं। तो अब हम एक सॉकेट यहाँ पर लगाएंगे। सॉकेट को लगाते समय दोस्तों, ये देखिए, ये साइड जो है, ये साइड इधर को लगाना है। ये देखिए ऐसे, ठीक है। तो चलिए अब इसे सप्लाई देते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारा डीटीएच ऑन हो चुका है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो फ्रेंड प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। थैंक यू।